इस बार आठवें वेतन एक बार आयोग फिर से प्रदेश जुड़ी खबरें आपको दिखाते हैं। सोनभद्र से बड़ी खबर है, कब सिर्फ मामले में एक्शन लिया जा रहा है। आरोपी भोला प्रसाद की संपत्ति कुर्क होगी। 30 करोड़ की संपत्ति कुर्क करने की योजनाएं कोर्ट से जारी हुआ नोटिस। कोर्ट ने आरोपी के अवैध कारोबार से अर्जित करीब 30 करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क करने के लिए नोटिस जारी किया है। ये कार्रवाई सोनभद्र एसआईटी की जांच रिपोर्ट के आधार पर की गई है। जांच में पता चला कि आरोपी ने कई राज्यों में फर्जी फर्में खड़ी कर नशीले शराब के कारोबार को बढ़ावा दिया। 7वां वेतन आयोग लागू हुआ और 1 जनवरी 2026 को 8वां वेतन एक बार फिर से आयोग प्रदेश लागू जुड़ी हो खबरें सकता आपको है। दिखाते हैं। सोनभद्र से बड़ी खबर है, कब सिर्फ मामले में एक्शन लिया जा रहा है। आरोपी